नमस्कार दर्शक बंधु चलतु नजर पकाइबा आज सकाळर केतोटी गुरुत्वपूर्ण खबर उपरे सेथिपाई भिडियोटी को शेष पर्यंत देखा मोर अनुरोध। भिडियोटी भल लगिले भिडियोटी को लाइक करी चैनल को सब्सक्राइब करी कमेंट माध्यम रे जणांतु आपण माने आम भिडियो केउ जिल्लारू देखुचंती। चलतु आज सकाळर खबर उपरे नजर पकाइबा। आजिर खबर भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई एक गुरुत्वपूर्ण निष्पत्ति नहीं देशर 10 वर्ष अधिक बयस नाबालक शिशु को निजर बैंक खाता खोलिबा एवं स्वाधीन भाव में परिचालना करने अनुमति देइछंती। यह निष्पत्ति शिशु मध्य आर्थिक साक्षरता बुद्धि और संचय अभ्यास गढ़ापी एक माइलखुंट पलटि। यह नुआ नियम अनुଯାयी 10 वर्ष अधिक बयस शिशु मैंने सेविंग एवं फिक्स डिपोजिट खाता खोली निजे परिचालना करेंगे। परवर्ती खबर ओडिशा रे मिशन शक्ति पुनर्गठन संपर्कित दुईटी निर्देशावली उपर ओडिशा हाईकोर्ट स्थगितादेश जारी करिसेंती। यह निर्देशावली गत जनवरी 22 तारिख में मिशन शक्ति विभाग कमिशनर कर्म सेक्रेटरी द्वारा जारी करा जायतिला। हाईकोर्ट कर यह आदेश परवर्ती शुणाणी पर्यंत बलवंत रहिबो जहाँ मे 15 तारिख निर्धारित होईछि। परवर्ती खबर ओडिशा राज्यपाल डी हरिबाबू कंबमपति कहते जे जदि खनि नीलाम प्रक्रिया सठिक भाव में परिचालना हुए तेज राज्य 5 गुण अधिक लाभ मिल पार। एक सांप्रतिक कार्यक्रम में राज्यपाल यह मंतव्य दे खनि संपदर सुपरिचालना और स्वच्छ नीलाम प्रक्रिया आवश्यकता उपर गुरुत्व देइछंती। परवर्ती खबर आज आहरी बढ़िबो ताती 3 दिन भितर 3 ରୁ 5 डिग्री तापमात्रा बढ़िबा ने आकलन। गतकाली 11 स्थान में पारद 42 डिग्री अतिक्रम करिछि। राज्य में प्रथम थर पर पारद 45 डिग्री अतिक्रम करिछि। झारसुगुड़ा में सर्वाधिक 45.4 डिग्री तापमात्रा सह देशर द्वितीय उत्तप्त सहर पलटि। संबलपुर 43 डिग्री, हीराकोद में 42.4 डिग्री, राउरकेला 22 डिग्री तापमात्रा रेकर्ड होइछि। एपटे उपकूल में तापमात्रा कम थिले भी गुलुगुली कलबल करुछि। आगामी 5 दिन जाए ग्रीष्म प्रभाव जारी रहिबा ने आकलन करिछि पाणीपाग विभाग। परवर्ती खबर 611 फुट खसी आसिला हीराकोद जलभंडार जलस्तर। विगत वर्ष रे रेकर्ड भांगी आज जलस्तर 611.37 फुट पहुंची। गत वर्ष यह समय जलस्तर 615 फुट थिबा बेले आज स्थिति को नहीं चिंतित नईकूलिया। वर्तमान हीराकोद जलभंडार आवश्यक 12,000 घनफुट थिबा बेले उपर मुंडरू केवल 1,462 घनफुट पानी आसु। परवर्ती खबर आज राज्यव्यापी समस्त स्कूल कॉलेज बंद घोषणा कले राज्य सरकार। ग्रीष्म प्रभाव पर उभय सरकारी और बेसरकारी स्कूल कॉलेज बंद ने निर्देश जारी। जो छात्र छात्री मैंने चाहिए हॉस्टेल रही पारे हॉस्टेल रोथुवा छात्र छात्री शिक्षक मैंने उपलब्ध रे। परवर्ती निर्देश पर्यंत स्कूल कॉलेज बंद रने परीक्षा प्रभावित होब ना कहले राजस्व मंत्री सुरेश पूजारी। पूर्व सूची अनुसार परीक्षा कराजिबो। अंगनवाड़ी बंद रहिबो। पिलामानक खाद्य घर को पठाଯିबार व्यवस्था कराजिबो। स्कूल कॉलेज बंद ठीक भाव में चली कि ना तार तदारख करेंगे जिलापाल। परवर्ती खबर प्रकाश पाइला मध्याह्न भोजन साप्ताहिक कार्यसूची केउ दिन कौन हेबो रोसई। शिशु बाटिका ठारू आरंभ कर 10म श्रेणी पर्यंत पिलांको दियाजिबो पुष्टिकर खाद्य अर्थात मध्याह्न भोजन सोमवार ठारू आरंभ कर शनिवार पर्यंत दियाजिबो व्यवस्था करा जायछि। सोमवार भात और अंडा तरकारी, मंगलवार भात सोयाबड़ी और पुष्टिकर चाउल लड्डू, बुधवार भात अंडा तरकारी, गुरुवार भात डालमा और पुष्टिकर चाउल लड्डू, शुक्रवार भात अंडा तरकारी, शनिवार भात सोयाबड़ी और पुष्टिकर लड्डू। परवर्ती खबर कोटिया पिला आंध्र विद्यालय नुहे ओडिया पढ़िबे ओडिशा रे रहिबे एभली कहते गणशिक्षा मंत्री नित्यानंद गंड। से कहते कोटिया बद समाधान कराजिबो। आंध्र जबरदखल कोटिया अंचल में प्रवेश करुच्ची लोकों को प्रलोभित करने षड्यंत्र करी आंध्र सरकार विभिन्न योजना देउची। ओडिशा सरकार पक्षर कोटिया अंचल में सार्वजनिक विकास को गुरुत्व दि जाउची बोली मंत्री नित्यानंद गंड कहते। परवर्ती खबर वर्तमान राज्य में ग्रीष्म प्रभाव जारी रही। यही परिस्थिति उपमुख्यमंत्री केविन सिंधु लोकों को एक बड़ आश्वस्ति देइछंती। विद्युत न काटिबा को से निर्देश देइछंती। से कहते जे बकिया बिल प्रदान करि नथिले भी विद्युत काट हेबनी किंतु उपभोक्ता को बकिया बिल पैठ करने को पड़िबो। परवर्ती खबर आसंता 24 तारिख में बंटाजिबो नुआ राशन कार्ड। प्रथम पर्यायर राशन कार्ड पुरी रे बंटन कराजिबो। पुरी रे पंचायत राज दिवस पालन बेले यह बंटन कार्य अनुष्ठित हेबो एवं एथिरे मुख्यमंत्री मोहन माझी जोगदे योग्य हिताधिकारी को नुआ राशन कार्ड प्रदान करेंगे। राज्य में 5,90,000 हिताधिकारी नुआ राशन कार्ड पाइबे। एने मंगलवार खाद्य जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्र सूचना देइछंती। सूचना योग्य एजावत प्राय 25 लाख लोक केवाईसी करिना। अफिसर माने फील्ड को जाए यार अनुधान करेंगे। परवर्ती खबर मृत सरकारी कर्मचारी परिवार प्रति राज्य सरकार संवेदनशील। स्कूल कॉलेज ठारू आरंभ कर सचिवालय कार्य करुवा 3,000 ऊर्ध्व मृत सरकारी कर्मचारी परिवार सदस्यों को सरकारी चाकरी मिलिबो। राज्य सरकार पक्षर एडवोकेट जनरल पीताम्बर आचार्य सोमवार सुप्रीमकोर्ट में यह कहते। परवर्ती खबर बाणीविहार कैंपस हटिबे अणछात्र।
पुलिस डीजी को चिठी लिखिले कुलपति। विश्वविद्यालय कुलपति पुलिस डीजी को कैंपस अणछात्र मुक्त करने सहायता लोड़ी एने से चिठी लिखिं। विश्वविद्यालय कर्तृपक्ष चिठी में उल्लेख कर कैंपस रे अणछात्र असामाजिक कार्य करुँच तेणु से उच्छेद करने समय पुलिस सहायता आवश्यक। छात्रों अभियोग अनुଯାयी हॉस्टेल अणछात्र माने रूम कब्जा करुँच। हॉस्टेल एवं निशाड़ी पेंटस्थली पलटि संध्या हेले निशार आसार जमुची गंडगोल होउची असामाजिक कार्यकलाप होउची। याकू विरोध कले छात्रों उपर आक्रमण होउची। निकटरे अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद मध्य समान अभियोग आनिथिले। पर अति खबर थमिबार ना नेउनी बीजेडी कंदल। ए बीजेडी दल को नहीं वरिष्ठ नेता अमरेश जेना विस्फोर बयान देइछंती। दलर 4 ରୁ 5 जन नेता दल को बुड़ाई देबे बोली से कहते। अमरेश कहते दल ठीक ढंग से परिचालना हेउनाई। जो मैंने काम करुँच अणदेखा करा जाउची। जो 4 ରୁ 5 जन को दायित्व दि जाउची सेमाने निरपेक्ष नुहंती। पर अति खबर लक्षे छुईला सुना दर 10 ग्राम सुना मूल्य 69,800 टंका छुईची। जीएसटी मिसाइबा पर दर लक्षे पार करिछि। चीन अमेरिका वाणिज्य युद्ध विश्व अर्थनैतिक अस्थिरता जगु सुना रूपा दर आकाश छुआ होइछि। प्रथम थर पर 10 ग्राम 24 कैरेट सुना दर 69,800 टंका छुईछि। लक्षे टंका छुईबा को मात्र 200 टंका बाकी अछि। हेले सुनारे 3% जीएसटी लागिबा पर या 1,166 टंका छुईछि। पर अति खबर ओडिशा जल विद्युत निगम नूतन मानव संबल निर्देशक भाव संदीप पट्टनायक को आज दायित्व ग्रहण करिसेंती। मानव संबल परिचालना नेतृत्व उद्योगीर विकास और दक्षता विकास आदि क्षेत्र में तांकर दीर्घ 3 दशंधि ऊर्ध्व समय अभिज्ञता अच्छी। एथिपाई ओएचपीसी नूतन मानव संबल निर्देशक भाव संदीप पट्टनायक को दायित्व दि जाइछि। पर अति खबर आज 2 दिनिया साउदी अरब गस्तर जीवे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। साउदी अरब प्रधानमंत्री मोहम्मद बिन सलमान निमंत्रण क्रमे प्रधानमंत्री साउदी जीवे। पूर्व 2016 और 2019 रे प्रधानमंत्री साउदी अरब गस्त करथिले। यह तांकर तृतीय गस्त। मोदी को स्वागत पर जोरदार प्रस्तुति चली बोली खबर मिली। पर अति खबर सुंदरगढ़ जघन्य कांड दुर्घटना पर जड़े नाबालिका को जंगल को टेकी नहीं गणदुष्कर्म अभियोग। सूचना अनुसार गतकाली राति संपर्क सह विवाह भोजी खाई फेरुथिले पीड़िता नाबालिका। तलसरा थाना अंचल में बाइक 4 संपर्क सह फेरुवा बेले पछरु धक्का देइथिला बोलेरो। संपर्क माने घटनास्थल दौड़ी पलाइथिबा बेले बोलेरो रे थिबा 3 जन दुर्बृत्त नाबालिका को टेकी नहीं गणदुष्कर्म करथिबा अभियोग होइछि। याकु नै तलसरा थाना रे एक मामला रुजु होइथिबा बेले तदंत आरंभ करिछि पुलिस। पर अति खबर दीर्घ वर्ष पर नरम होइछंती रूस राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन। रूस यूक्रेन युद्ध पर प्रथम थर पर यूक्रेन सह शांति आलोचना पुतिन देइछंती प्रस्ताव। पूर्वर पुतिन ईस्टर अवसर में गोटे दिन एकपाखिया युद्ध विरति घोषणा करथिले। एबे से द्वितीय थर पर युद्ध बंद करने प्रस्ताव देइछंती। एपटे जेलेंस्की जोर दे कहिथिले जे यूक्रेन युद्ध विरति विषय में जेकोसी आलोचना प्रस्तुत। पर अति खबर ओडिशा पुलिस सोमवार पश्चिमबंगर मुर्शिदाबाद जिले में संप्रीति घटिता हिंसार सह जड़ित 6 जन को गिरफ्त करिछि। अभियुक्त मानक झारसुगुड़ा लुचिथिबा स्थान धरा जाइथिबा बोली जणा अधिकारी कहिसेंती। पर अति खबर अडुआरे साउथ सुपरस्टार अभिनेता महेश बाबू को ईडी समन। रियल इस्टेट सह जड़ित मनी लॉन्ड्रिंग मामला समन करिछि ईडी। अभिनेता को एप्रिल 28 रे हैदराबाद ईडी कार्यालय में हाजर होगा समन करा जायछि। मनी लॉन्ड्रिंग मामला जड़ित किछि स्थान में चढ़ाऊ मध्य करा जायछि। पर अति खबर रोमान रो कैथोलिक चर्चर सर्वोच्च धार्मिक पोप फ्रांसिस देहांत होइछि। याकु ने भारत सरकार तांको सम्मान 3 दिनिया राजकीय शोक घोषणा करिसेंती। पर अति खबर कटक गति राउत पाटना रे पीसीआर भ्यान को पिटिला हाइवा। 2 पुलिस मृत 2 आहत। शोक प्रकाश कले मुख्यमंत्री। मृतक परिवार को 10 लाख लेखा सहायता घोषणा। 2 जन कर्मचारी को गुरुतर अवस्था उद्धार करा जाय मेडिकल भर्ती करा जायछि। हाइवा ड्राइवर दुर्घटनास्थल में गाड़ी छाड़ी चंपड़ मारिथिला। कटक रेल स्टेशन निकट ड्राइवर को धरिबारे सफल होइछि पुलिस। पर अति खबर केंद्र शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान बलांगीर जिले में 2टी नूतन केंद्र विद्यालय प्रतिष्ठा अस्थायी परिसर उद्घाटन करिसेंती। प्रत्येक विद्यालय 30 कोटी टंका एवं अन्य शिक्षा संबंधी उन्नयन अर्थ बराद करा जायछि। धर्मेंद्र प्रधान यह 2टी विद्यालय उद्घाटन करिसेंती एवं टिटलागढ़ और पाटनागढ़ स्थायी सुविधा भित्तिप्रस्तर स्थापन करिसेंती। पर अति खबर सिम बिक्री अंतर्जातीय साइबर अपराध लिंक बलांगीर नंबर काम्बोडिया व्यवहार। 3 अभियुक्त गिरफ। आकर्षणीय ऑफर अच्छी मोबाइल सिम रखुँ। गाँ गाँव में एभली विज्ञापन देखाई लोके मागणा सेवा कथा शुणी सब तथ्य दे सिम नेउथिले। हेले यह कौन कंपानी तरफ नुहे बर साइबर ठक एक ग्रुप तथ्य चोरी करुवा स्पष्ट होइछि। एक सांगठनिक रैकेट लोक भूताई शह शह फ्री एक्टिवेटेड सिम देश विदेश में साइबर ठक को बिक्री करुथिले। तेबे आपण भी जदि एमिति मागणा सिम नेउछंती तेबे सतर्क हो जातु। पर अति खबर राज्य में शीघ्र आसिबो भागचाषी आईन। एणिकी भागचाषी को न्याय मिलिबो। चाष क्षयक्षति हेले भागचाषी
ଚାଷीଙ୍କୁ ଆଉ ନୟାନ୍ତର ହେବାକୁ ପଡ଼ିବ ନାହିଁ। ସେମାନଙ୍କୁ ଉପଯୁକ୍ତ ଭାବେ ଚିହ୍ନଟ କରାଯିବା ସହିତ ସରକାରୀ ସୁବିଧା ମିଳିପାରିବ। ସେଥିପାଇଁ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ଭାଗ ଚାଷୀଙ୍କ ଚିହ୍ନଟ କରିବାକୁ ସଚିବ ସ୍ତରୀୟ କମିଟି ପୁନର୍ଗଠନ କରିଛନ୍ତି। ରାଜସ୍ୱ ବିପର୍ଯ୍ୟୟ ପରିଚାଳନା ବିଭାଗ ଅତିରିକ୍ତ ମୁଖ୍ୟ ଶାସକ ସଚିବ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ 7 ଜଣିଆ କମିଟି ଗଠନ କରାଯାଇଛି। ରାଜ୍ୟରେ 20 ଲକ୍ଷରୁ ଅଧିକ ଭାଗ ଚାଷୀ ଅଛନ୍ତି। ଅନୁମାନ 40% ଜମି ଭାଗରେ ଚାଷ ହେଉଛି, କିନ୍ତୁ କୌଣସି ଜମିର ରେକର୍ଡ କିମ୍ବା ଭାଗ ଚାଷ ଆଧାରିତ ପ୍ରମାଣ ନାହିଁ। ଭାଗ ଚାଷୀମାନେ ମୌଖିକ ଭାବରେ ବର୍ଷ ବର୍ଷ ଧରି ମାଲିକାନା ଜମିମାନେ ଚାଷ କରୁଛନ୍ତି। ସେମାନଙ୍କର ଜମି ରେକର୍ଡ ନଥିବାରୁ ଋଣ, ଫସଲ ବୀମା ଓ କ୍ଷତିପୂରଣ ମିଳୁନି। ତେଣୁ ଏବେ ସରକାର ଚାଷ ଜମି ଭାଗ ଆଇନ ଆଣିବାକୁ ପ୍ରକ୍ରିୟା ଆରମ୍ଭ କରିଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଭାରତ ସରକାର ଖୁବ୍ ଶୀଘ୍ର ଇସ୍ପାତ ଆମଦାନୀ ଉପରେ 12% ଏକ ଅସ୍ଥାୟୀ ଟାରିଫ ବା ଶୁଳ୍କ ଲାଗୁ କରିବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି। ଏହି ରିପୋର୍ଟ ଅନୁଯାୟୀ ଏହି ନିଷ୍ପତ୍ତି ଚୀନ ଏବଂ ଅନ୍ୟାନ୍ୟ ଦେଶରୁ ଶସ୍ତା ଇସ୍ପାତ ଆମଦାନୀ ରୋକିବା ପାଇଁ ନିଆଯାଇଛି, ଯାହା ଗତ କିଛି ବର୍ଷ ମଧ୍ୟରେ ଦେଶରେ ଘରୋଇ ଇସ୍ପାତ କାରଖାନା ପାଇଁ ଏକ ବଡ଼ ଚ୍ୟାଲେଞ୍ଜ ପାଲଟିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଭାରତୀୟ କ୍ରିକେଟ କଣ୍ଟ୍ରୋଲ ବୋର୍ଡ BCCI ନିଜର ବାର୍ଷିକ କେନ୍ଦ୍ର ଅନୁମୋଦନ ଅର୍ଥାତ୍ ସେଣ୍ଟ୍ରାଲ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟ ତାଲିକା ଘୋଷଣା କରିଛି। ଏଥିରେ ରିଷଭ ପନ୍ତଙ୍କୁ ପ୍ରମୋସନ ମିଳିଥିବା ବେଳେ ଅନ୍ତର୍ଜାତୀୟ କ୍ରିକେଟରୁ ଅବସର ନେଇଥିବା ଅଶ୍ୱିନଙ୍କୁ ବାଦ୍ ଦିଆଯାଇଛି। ଗତଥର ଘରୋଇ କ୍ରିକେଟ ନ ଖେଳିବା କାରଣରୁ ତାଲିକାରୁ ବାଦ୍ ପଡ଼ିଥିବା ଶ୍ରେୟସ ଆୟର ଓ ଇଶାନ କିଶାନଙ୍କୁ କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟକୁ ଫେରିଛନ୍ତି। କିଛି ପୁରୁଣା ଚେହେରା କଣ୍ଟ୍ରାକ୍ଟରୁ ବାଦ୍ ପଡ଼ିଥିବା ବେଳେ ଅନେକ ନୂଆ ଚେହେରାକୁ ସାମିଲ କରାଯାଇଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ନବଦାସ ହତ୍ୟା ମାମଲା। ଏହି ମାମଲାରେ ପୁଣି ସକ୍ରିୟ ହେଲା କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ। ଅଭିଯୁକ୍ତ ଗୋପାଳ ଦାସର ହେବ କଲ୍ ରେକର୍ଡିଂ ଯାଞ୍ଚ। ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡର 2 ମାସ ପୂର୍ବରୁ କାହା ସହ ଯୋଗାଯୋଗରେ ଥିଲା ଗୋପାଳ, ଖୋଜୁଛି କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ। ହତ୍ୟାକାଣ୍ଡ ଘଟଣାରେ 1ରୁ 2 ମାସ ମଧ୍ୟରେ ଗୋପାଳ କାହା ସହ କଥା ହୋଇଥିଲା ତାହା ଖୋଜୁଛି କ୍ରାଇମବ୍ରାଞ୍ଚ। ଆବଶ୍ୟକ ପଡ଼ିଲେ କଲ୍ ରେକର୍ଡ ଡାଟା ମିଳିବା ପରେ କିଛି ଅନ୍ୟ ବ୍ୟକ୍ତିଙ୍କୁ ଜେରା ହୋଇପାରେ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଭାରତୀୟ ସେୟାର ବଜାରରେ ঊର୍ଦ୍ଧ୍ୱମୁଖୀ ଧାରା ଜାରି ରହିଛି। ଲଗାତାର 5 ଦିନ ଭାରତୀୟ ବଜାରରେ ବଡ଼ ବୃଦ୍ଧି ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ବ୍ୟାଙ୍କିଂ ସେୟାରରେ ବୃଦ୍ଧି ଓ ଭାରତୀୟ ଆମେରିକା ମଧ୍ୟରେ ଟ୍ରେଡ୍ ଡିଲ୍ ଆଶା ଯୋଗୁଁ ନିବେଶକ ମଧ୍ୟରେ ଅଧିକ ଜୋଶ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଛି। ସେନ୍ସେକ୍ସ 855 ଅଙ୍କ ଉପରକୁ ଉଠି ବନ୍ଦ ହୋଇଛି। ଅନ୍ୟପଟେ ନିଫ୍ଟି 24,100 ସ୍ତର ଉପରେ ବନ୍ଦ ହୋଇଛି। ଗତ 4 ମାସରେ ଏହା 2 ପ୍ରମୁଖ ସୂଚକଙ୍କର ସର୍ବୋଚ୍ଚ ସ୍ତର ରହିଛି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଆୟୁଷ୍ମାନ ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଲାଗି ରହିଥିବା ଦ୍ୱନ୍ଦ୍ୱ ଦୂର କରିଛନ୍ତି ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ମୁକେଶ ମହାଲିକ। ଏହାସହ ସେ କହିଛନ୍ତି କେଉଁମାନେ କିପରି ଏହି କାର୍ଡ ଲାଭ ଉଠାଇବେ ସେ ବିଷୟରେ ମଧ୍ୟ ମନ୍ତ୍ରୀ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି। ଓଡ଼ିଶାର 1,03,00,000 ପରିବାର ମୋଟ 3,50,00,000 ଲୋକ ଏହି ଯୋଜନାର ଉପକୃତ ହେବେ। ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ପକ୍ଷରୁ ଜାରି କରାଯାଇଥିବା ସୂଚନା ଅନୁସାରେ ଯେଉଁମାନେ ଜାତୀୟ ଖାଦ୍ୟ ସୁରକ୍ଷା ଯୋଜନା, ରାଜ୍ୟ ଖାଦ୍ୟ ସୁରକ୍ଷା ଯୋଜନା, ଅନ୍ତୋଦୟ ଯୋଜନା, ନବୀନ କାର୍ଡ ଏବଂ ରାସନ କାର୍ଡ ଥିବା ହିତାଧିକାରୀ ଆୟୁଷ୍ମାନ ଯୋଜନାର ଲାଭ ଉଠାଇ ପାରିବେ। ସେହିପରି ରାସନ କାର୍ଡ ନଥିବା 2 ଲକ୍ଷ ପରିବାର ମଧ୍ୟ ଏହି ଯୋଜନାର ସୁବିଧା ପାଇପାରିବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଚଳିତ ବର୍ଷ ହେବାକୁ ଥିବା ରଥଯାତ୍ରାକୁ ଶାନ୍ତି ଶୃଙ୍ଖଳା ସହ କରିବା ଲାଗି ପୁରୀ ଜିଲ୍ଲାପାଳ ଅଧ୍ୟକ୍ଷତାରେ ପ୍ରସ୍ତୁତି ବୈଠକ ଅନୁଷ୍ଠିତ ହୋଇଯାଇଛି। ଆଜି ପୁରୀ ସଂଗଠିତ ହାଉସଠାରେ ଅନୁଷ୍ଠିତ ବୈଠକରେ ରଥଯାତ୍ରା ଲାଗି ସମସ୍ତ ବିଭାଗକୁ ଆକ୍ସନ ପ୍ଲାନ୍ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ କୁହାଯାଇଛି। ଆସନ୍ତା ଜୁନ୍ 27 ତାରିଖରେ ରଥଯାତ୍ରା ଅନୁଷ୍ଠିତ ହେବ। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ଆଉ ବର୍ଷେ ବଢ଼ିଲା ବିନା ସୁଧ ଋଣ। ବିନା ସୁଧରେ ଋଣ ପ୍ରସ୍ତାବକୁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ଅନୁମୋଦନ ମିଳିଛି। ଆଉ 1 ବର୍ଷ ଜାରି ରଖିବା ପାଇଁ ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇଛନ୍ତି। ପୂର୍ବରୁ 31 ମାର୍ଚ୍ଚ 2025 ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଜାରି ରଖିଥିଲେ। ଆଜି ଏକ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ନିଷ୍ପତ୍ତି ନେଇ ରାଜ୍ୟ ସରକାର ମହିଳା ସ୍ୱୟଂ ସହାୟକ ଗୋଷ୍ଠୀମାନଙ୍କ ପାଇଁ ସୁଧମୁକ୍ତ ଋଣ ବ୍ୟବସ୍ଥା ଜାରି ରଖିଛନ୍ତି। ଏହାଦ୍ୱାରା ମହିଳା ସ୍ୱୟଂ ସହାୟକ ଗୋଷ୍ଠୀଗୁଡ଼ିକ ବିନା ସୁଧରେ 10 ଲକ୍ଷ ଟଙ୍କା ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଋଣ ନେଇପାରିବ। ଏହି ପଦକ୍ଷେପ ରାଜ୍ୟରେ ମହିଳା ଉଦ୍ୟୋଗୀ ଓ ଲକ୍ଷପତି ଦିଦି ସୃଷ୍ଟି କରିବାରେ ସହାୟକ ହେବ ବୋଲି ମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି। ଏହା ସହିତ ମହିଳା ଭାଗିଦାରୀ ଜରିଆରେ ରାଜ୍ୟର ଗ୍ରାମାଞ୍ଚଳ ଓ ସହରାଞ୍ଚଳ ଅର୍ଥନୀତି ସୁଦୃଢ଼ ହେବ ବୋଲି ସେ କହିଛନ୍ତି। ପରବର୍ତ୍ତୀ ଖବର, ସୁଭଦ୍ରା ଯୋଜନାକୁ ନେଇ ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରଭାତୀ ପରିଡ଼ା ବଡ଼ ସୂଚନା। ଏପ୍ରିଲ 22 ଓ 23 ତାରିଖରେ ମହିଳାଙ୍କୁ ମିଳିବ ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା। ଏହି ମାସ ଆକାଉଣ୍ଟକୁ ଆସିବାକୁ ଯାଉଛି ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା। ମହିଳାମାନଙ୍କ ପାଇଁ ପୁଣି ଏକ ଖୁସି ଖବର। ସରକାର ଏପ୍ରିଲ ମାସ ଶେଷ ବେଳକୁ ଦେବାକୁ ଯାଉଛନ୍ତି ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା। ଏନେଇ ନିଜେ ସୂଚନା ଦେଇଛନ୍ତି ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ ପ୍ରଭାତୀ ପରିଡ଼ା। ଯେଉଁମାନେ ଦୀର୍ଘ ଦିନ ହେବ ଅପେକ୍ଷା କରି ରହିଥିଲେ କି ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା କେବେ ଆସିବ, ସେମାନଙ୍କ ପାଇଁ ବଡ଼ ସୂଚନା ଦେଲେ ପ୍ରଭାତୀ ପରିଡ଼ା। ଯେଉଁମାନେ ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା ପାଇବାରୁ ବଞ୍ଚିତ ହୋଇଯାଇଛନ୍ତି ଏବଂ ସୁଭଦ୍ରା ପାଇବାକୁ ଯୋଗ୍ୟ, ସେମାନଙ୍କୁ ସର୍ଭେ ପରେ ଟଙ୍କା ଦିଆଯିବ। ସର୍ଭେ ପରେ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ଟଙ୍କା ମିଳିବ। ଯେଉଁମାନଙ୍କୁ ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା ମିଳିନାହିଁ ସେମାନଙ୍କୁ ବ୍ୟସ୍ତ ହେବାର ନାହିଁ ଏବଂ ଯେଉଁମାନେ ଯୋଗ୍ୟ ହିତାଧିକାରୀ ଏବଂ ସୁଭଦ୍ରା ଅନ୍ତର୍ଗତ ସେମାନଙ୍କୁ ଟଙ୍କା ମିଳିବ ବୋଲି ବାରମ୍ବାର ଆଶ୍ୱସ୍ତି କରିଛନ୍ତି ଉପମୁଖ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀ। ଏବଂ ସୁଭଦ୍ରା 2ଟି କିସ୍ତି ସହ 1 କୋଟିରୁ ଅଧିକ ମହିଳାଙ୍କୁ ସୁଭଦ୍ରା ଟଙ୍କା ମିଳିସାରିଛି ଏବଂ 1,70,000 ହିତାଧିକାରୀଙ୍କୁ ବାଦ୍ ପଡ଼ିଛନ୍ତି। ସେମାନଙ୍କର ସର୍ଭେ ଚାଲିଛି। ସର୍ଭେ ପରେ ଏପ୍ରିଲ 22 ଓ 23 ତାରିଖ ବେଳକୁ ସେମାନଙ୍କୁ ଟଙ୍କା ଦିଆଯିବ ବୋଲି କହିଛନ୍ତି ପ୍ରଭାତୀ ପରିଡ଼ା। ଆଜିର ଖବର, ଏଣିକି ମାଗଣା ଚାଉଳ ସାଙ୍ଗକୁ ଗହମ ପାଇବେ ହିତାଧିକାରୀ। ପୂର୍ବରୁ ରାସନ କାର୍ଡଧାରୀଙ୍କୁ ରାସନ କାର୍ଡରେ କେବଳ ଚାଉଳ ମିଳୁଥିଲା।
बर्तमान पुणी गहम देवे सरकार। केन्द्रमंत्री आलोचना पर प्रथम पर्यायर गहम पहुंची किंतु गहम रखा गोदाम व्यवस्था और परिवहन व्यवस्था सुविधा नथिबारु ए पर्यंत गहम जोगाई पारि नाहांती बोली कहिसेंती जोगाण मंत्री। किंतु केबेठारु गहम मिलिबो केते अनुपात रे मिलिबो सेने कौनसी स्पष्ट उत्तर रखि नाहांती मंत्री। प्रति खबर अधिक कीटनाशक व्यवहार जोगु बढ़ुची कैंसर। विधानसभा रे आईन मंत्री पृथ्वीराज हरिचंदन यह उत्तर रखिछंती। मंत्री कहवा अनुसार बलांगीर और संबलपुर जिले में रोगींकर संख्या बढ़िबार लागिछि। फसल रे अधिक कीटनाशक व्यवहार करा जाउछि, जमीर गुणवत्ता नष्ट हेउछि और कैंसर भली रोग व्यापुछि बोली मंत्री कहिछंती। प्रति खबर हठात बदली गला माओवादींकर स्वर। जो माने सरकार विरुद्ध में संग्राम आरंभ करथिले सेमाने एबे शांतिर आलोचना पई चिट्ठी लिखिछंती। केंद्र सरकार शांति आलोचना पई चिट्ठी लिखिछंती माओवादी संगठन सेंट्रल कमिटी ऑफ द कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ द इंडिया माओवादी नाम रे चिट्ठी रिलीज करा जायथिबार खबर मिलिछि। प्रति खबर प्रति पंचायत रे खोलिबो पोषण केंद्र। गृह रे जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्रଙ୍କର सूचना। से कहते जे 3 मास मध्य हेब कार्य। सब्सिडी रे गहम डाली चीनी चाउल आदि मिलिबो। गुजरात और दिल्ली मॉडल ओडिशा हेब पोषण केंद्र। एने कौनसी विधिवत घोषणा करा जाय नथिबा बेले मुख्यमंत्री सह आलोचना होइतिबा कथा पूर्व कहिथिले जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्र। प्रति खबर बढ़िला राजपथ टोल। भारत जातीय राजपथ प्राधिकरण देशव्यापी टोल दर हाराहारी 4 ରୁ 5% वृद्धि करिछि। एणिकी महंगा हेब जातीय राजपथ एवं एक्सप्रेस वेर यात्रा। मंगलवार ठारू नुआ शुल्क लागू होइतिबा बेले एने सड़क परिवहन और राजपथ मंत्रालय जड़े वरिष्ठ अधिकारी सूचना देइछन्ति। प्रति खबर बीजेडी विधायक प्रसन्न आचार्य कोशिला को राज्यभाषा भाव में मान्यता देवाई एवं भारतीय संविधान 8म अनुसूची रे याको सामिल करने राज्य सरकार को अनुरोध करिसेंति। ओडिशा विधानसभा शून्यकाल दाबी उठाई आचार्य गुरुत्वारोप करथिले जे ओडिशा रे 11टी जिले में 1.5 कोटी अधिक लोक कोशली भाषा कहउछन्ति। एथिपाई कोशली को द्वितीय राज्य भाषा मान्यता पाई विधानसभा रे दाबी उठाइछन्ति मंत्री। प्रति खबर चलित वर्ष 74 लाख मेट्रिक टन धान किनिछन्ति सरकार। विधानसभा रे जोगाण मंत्री कृष्णचंद्र पात्रଙ୍କର उत्तर। गत वर्ष अपेक्षा 26 लाख मेट्रिक टन धान अधिक किणा होइछि। प्रत्येक वर्ष 16 लाख मेट्रिक टन चाउल एफसीआई निए। एथर अधिक 20 लाख मेट्रिक टन धान नेबा पई राजी होइछन्ति। चलित वर्ष मोट 86 लाख मेट्रिक टन चाउल नेबो एफसीआई। तापर भी 15 लाख मेट्रिक टन चाउल बळका रहउछि। 10 लाख मेट्रिक टन चाउल रखा गोदाम करुछु। बड़का चाउल को फी सेल करने व्यवस्था करा जायछि। प्रति खबर गत 5 वर्ष में विद्युत संस्पर्श में आसी 27 हाथी जीवन जायछि। केवल पश्चिम ओडिशा 17टी हाथी मृत्यु होइछि। 2024-25 सर्वाधिक 11टी हाथी मृत्युवरण करथिबा बेले 2023-24 वर्ष में 2टी हाथी, 2022-23 गोटे, 2021-22 2टी और 2020-21 गोटे हाथी मृत्यु होइछि। सेहीपरि दक्षिण ओडिशा रे विद्युत संस्पर्श में आसी गोटे हाथी और 91 जन लोकंकर मृत्यु होइतिबा जଣା पड़िछि। प्रति खबर ईपीएफ को नहीं बड़ खबर। 15टी नुआ बैंक नेटवर्क हैला सामिल। ईपीएफ निजर बैंकिंग नेटवर्क विस्तार करी 15टी नुआ पब्लिक एवं प्राइवेट सेक्टर बैंक गुड़िक सह चुक्ति करिछि। ईपीएफ बैंकिंग नेटवर्क सामिल होइतिबा 15टी बैंक वार्षिक 12,000 कोटी टंकार डायरेक्ट पेमेंट सुविधा देबो एवं सही कर्मचारी को डायरेक्ट एक्सेस प्रदान करिवे जे एई बैंक गुड़िक अकाउंट धारी होइतिबे। प्रति खबर भारत में व्हाट्सएप अनेक अकाउंट को बैन कर देइछि। आईएनएस रिपोर्ट अनुसार व्हाट्सएप 1 एप्रिल 2025 मंगलवार सूचना देइछि जे फेब्रुआरी 2025 में भारत 9.7 मिलियन अर्थात 90 लाख अधिक अकाउंट बैन करा जायछि। ए निष्पत्ति कारण दर्शाई कंपनी कहिछि जे व्हाट्सएप व्यवहार नियम उल्लंघन करुवा अकाउंट को भारत में बंद कर दि जाउछि। प्रति खबर विवाद वाक ऑफ बिल उपर बुधवार लोकसभा आलोचना होइछि। बिल को गृहीत करने सरकार लक्ष्य रखिछन्ति। तबे इंडिया ब्लॉक समस्त दल बिल विरुद्ध में भोट देवाई सर्वसहमति निष्पत्ति नेइछन्ति। लोकसभा वाक बिल 2024 से आगत होइछि। एई बिल अनुसार सरकार संपत्ति को वाक संपत्ति भाव में घोषणा कर जाइथिले मध्य ता वाक संपत्ति भाव में गणना हेब नाही। प्रति खबर ट्राफिक चालान दर वृद्धि पर एबे आउ एक सरकार नुआ नियम आनिछन्ति। नूतन ट्राफिक रे प्रस्ताव रही जदि कौनसी व्यक्ति ई चालान पेमेंट 3 मास न दियंती तांकर लाइसेंस रद्द कर दिया जिवो। सेबेले विपदजनक ड्राइविंग और रेड लाइट पार करुवा भली 3टी भूल वर्षक कले 3 मास पाई लाइसेंस रद्द कर दिया जिवो बोली खबर मिली। प्रति खबर सोशल मीडिया प्लाटफर्म व्हाट्सएप रे एक मजादार फ्यूचर अपडेट करा जायछि। मेटा मेसेजिंग प्लाटफर्म इंस्टाग्राम एवं फेसबुक परी एबे आपण व्हाट्सएप स्टेटस रे आपण फोटो सहित गीत अपलोड करि परिबे बोली सूचना मिली। प्रति खबर एबे रोषे गैस मिलिबारे होई पारे समस्या।
एलपीजी डिस्ट्रीब्यूशन धमक पर बढ़िला आशंका। एलपीजी डिस्ट्रीब्यूशन संघ सरकार को धर्मघट करने नहीं धमक देछि। निकटरे सरकार घर गैस सिलिंडर मूल्य 50 टंका वृद्धि करथिले। संघ चेतावनी देछि यदि 3 मास मध्य उच्च कमिशन समेत सेमानक दाबी पूरण न हुए तेबे सेमाने धर्मघट करिवे। तांकर दाबी पत्र उल्लेख अछि एलपीजी जोगाण चाहिदा एवं जोगाण उपर आधारित, किंतु तैल कंपनी गुड़िक कौनसी चाहिदा बिना वितरणकारी को अण घरोई सिलिंडर बलपूर्वक पठाउछंती, जा आईनगत व्यवस्था विरुद्ध रे याकु तुरंत बंद करने उचित बोली से कहते। परवर्ती खबर, राज्यर समस्त मेडिकल कॉलेज को एनएमसी रो नोटिस। मे 1 रु मुह आधारित उपस्थान लागू करने को निर्देश। एणिकी आ बायोमेट्रिक टिप चिन्ह दे खसी पारे ना अध्यापक। मेडिकल कॉलेज रे अध्यापक मुह आधारित उपस्थान देवाई बाध्यतामूलक करा जायछि। सरकारी हेउ बा घरोई मेडिकल कॉलेज अध्यापक उपस्थान पर कड़ा निर्देश देइछन्ति नेशनल मेडिकल कमिशनर। परवर्ती खबर, एणिकी एटीएम रु टंका उठाण एवं बालांस चेक करबा होइजिबो महंगा। 1 मे 2025 रु अन्य बैंक एटीएम रु एक धार्य लिमिट पर टंका बाहर करने पर 17 टंका लगुला, तेरे बर्तमान ता 19 टंका लागिबो। बालांस चेक करने चार्ज 7 टंका बढ़ी 9 टंका कर दिया जायछि। बैंक निज ग्राहक को अन्य एटीएम रु टंका उठाण मेट्रो सहर में 5 एवं नॉन मेट्रो रे 3टी फ्री ट्रांजैक्शन लिमिट देछि। यह उपर आपण ट्रांजैक्शन कले चार्ज लागिबो। परवर्ती खबर, बीजेडी कंदल को नहीं वरिष्ठ नेता अमर शतपथीकर प्रतिक्रिया। बीजेडी रे जहाँ चली ठीक चलिनी, मु प्रथमे उठाउतिनी बोली कहते अमर। दलर बहु लोक व्यक्तिगत आलोचना करुछंती। गणतांत्रिक व्यवस्था न चलिले ग्रहणीयता रहिबो नहीं। बीजेडी चित्र को लोप कर जातीय दलर कथार चली बोली से कहते। भिडियोटी शेष पर्यंत देखिथिबारु धन्यवाद। जदि ए पर्यंत आपण माने भिडियोटी को लाइक करि नांती, भिडियोटी को लाइक करि दियंतु, चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु, कमेंट माध्यम रे जानतु आपण मानकु आम भिडियो केमती लागिछि।